رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے جس گھر میں کتا یا تصویریں ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے سخت عذاب میں قیامت کے دن تصویر بنانے والے ہوں گے. रुकने संभली बेगाला गणेश गुप्ता के वालिद मरहूम बे कृष्णा मूर्ति की पहली बरसी के मौके पर स्मृति वनम का रियासती असेंबली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी, रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी व दीगर ने की शिरकत. नव मुंतखब हैदराबाद एमएलए बीजेपी टीला राजेंद्र ने रियासती असेंबली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी के हाथों लिया ओहदे का हल्फ. त्रिपुरा मुनाजिम फसादात के खिलाफ बहुजन क्रांति मोर्चे की जानिब से शहर में किया गया एहतजाज मुनाजिम. रियासती वक्फ बोर्ड के अहदेदारों का शहर को खामोश दौरा, सिर्फ फुलां कब्रिस्तान अराजी का दौरा करने के बाद फिर किया हैदराबाद का रुख. जिले में अभी भी कई वक्फ मसाइल जो का तू. रुकने असेंबली बीगाला गणेश गुप्ता के वालिद मोहतरम बीगाला कृष्णा मूर्ति, जो एक खुशमिजाज शख्सियत के मालिक थे, इन्होंने अपनी हयात ज़िंदगी में मुख्तलिफ कार्य खैर के काम अंजाम दिए जिसका निज़ामाबाद गवाह. आज इनका गुज़श्ता साल मुख्तसर सी अलालत के बाद इंतकाल हुआ, जिस पर निज़ामाबाद व रियासत के मुख्तलिफ कायदीन व अवाम अपने गम व अफसोस का इजहार किया. इनकी पहली बरसी तकरीब का आज इनके आबाई मुकाम माकलूर में इनेखाद अमल में लाया गया. इस मौके पर रुकने असेंबली बिगाला गणेश गुप्ता व उनके अफराद ख़ानदान की जानिब से उनके वालिद मोहतरम की याद में स्मृति वनम का इफ्तिदा रियासती असेंबली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी, रियासती वजीर वेमला प्रशांत रेड्डी, टीएसआरटीसी चेयरमैन बाजे रेड्डी गोवर्धन, पीयूसी कमेटी चेयरमैन आरमोर एमएलए जीवन रेड्डी, दिगर एमएलएस व मेयर नीतू किरण, नोडा चेयरमैन प्रभाकर रेड्डी, रेडको चेयरमैन एसए अलीम, डीसीएमएस चेयरमैन एस मोहन, टीआरएस खायद ईगा गंगा रेड्डी व दिगर की मौजूदगी में इफ्तिदा अमल में लाया गया. इस मौके पर तमाम शुरका ने इनके वालिद मोहतरम की शख्सियत के वाक़यात को ताज़ा करते हुए इनके वफात को कौम व मिल्लत के लिए काफ़ी बड़ा नुकसान करार दिया और इनके नक्शे कदम पर ही चलते हुए शहर में और भी मज़ीद तरक्याती काम अंजाम देने के लिए रुकने असेंबली बिगाला गणेश गुप्ता की हिम्मत अफजाई की. నవ్వుతూ ఇద్దరు నవ్విస్తూ ఈ సమాజానికి మంచి పని చేసినటువంటి వ్యక్తి, వారి బాటలోనే వారి కుమారులు కూడా ప్రయాణం చేస్తూ ఈరోజు వారు చదువుకున్నటువంటి గ్రామం మాకులూరు, పుట్టిన గ్రామం మాకులూరు, కృష్ణమూర్తి గారు ఇక్కడే చదువుకున్నారు, వారి కుమారులు ఇక్కడే చదువుకున్నారు. ఆ యొక్క చదువుకున్నటువంటి స్కూలు శిథిలావస్థకు వస్తే ఆ యొక్క స్కూలుని యొక్క నిర్మాణం కోసం, పునర్నిర్మాణం కోసం వారు సొంతంగా వారి తండ్రి పేర జ్ఞాపకార్థం గణేష్ గుప్తా గారు, మహేష్ గుప్తా గారు నిధులు కూడా కేటాయించారు. మరి మొన్ననే ఒక సంవత్సరం అయిందంతే, ఇప్పుడే సంవత్సరం అయిపోయిందా అన్నంత
నమ్మలేకపోతున్నాం ఆయనని, ఆయన మమ్మల్ని విడిచి. మాతో కూడా చాలా బాగా ఉండేవాడు, ఆయన కొడుకుతో ఎట్లుండేవాడో మాతో కూడా అట్లే ఉండేవాడు. మరి ఈ క్షేత్రంలో వారి స్మృతి చిహ్నంగా ఒక 3 ఎకరాల్లో స్మృతి చిహ్నం డెవలప్ చేస్తామని మరి గణేష్ గారు, మహేష్ గారు చెప్పారు. ఇది బ్రహ్మాండమైన స్మృతి చిహ్నంగా ఏర్పడాలని మనస్ఫూర్తిగా కోరుకుంటూ, మరి తప్పదు ఈ విధి ఇది, దీని నుంచి బయటకు రావాలని ఇద్దరికి కూడా, నేను గణేష్ గారికి, మహేష్ గారికి ఇద్దరు కూడా. స్కూల్ గొప్పగా కార్పొరేట్ లెవెల్లో స్కూల్ నిర్మాణం చేస్తా చెప్పి 1 కోటి రూపాయలు వారి సొంత నిధులతో, మరి అదేవిధంగా గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారికి విన్నవించడం జరిగింది. అది మంజూరు కూడా అయింది. దాన్ని ఈరోజు శంకుస్థాపన చేయాల్సి ఉండే మరి పెద్దలు బిగాల కృష్ణమూర్తి యొక్క జ్ఞాపకార్థం. కానీ ఈరోజు ఎలక్షన్ కోడ్ వల్ల అది ప్రారంభించుకోలేం. రానున్న రోజుల్లో ఈ కోడ్ అయిపోయిన తర్వాత మంచిగా భారీ ఎత్తున, పెద్ద ఎత్తున, ఎప్పటికీ గుర్తుండే విధంగా మా నియోజకవర్గంలోని మాక్లూరు మండల ప్రజలు ఎప్పుడు గుర్తుంచుకునే విధంగా, ఎందుకంటే వారందరూ కూడా ఇక్కడ వారి యొక్క స్మృతివనం నిర్మాణం చేయడం మరి నిజంగా చాలా సంతోషకరం. ఆ స్మృతివనం ఏ విధంగా ఉండాలంటే, ఎల్లకాలం బిగాల కృష్ణమూర్తి గారు ఇంకా జీవించే ఉన్నారనే విధంగా ఉండాలని, మరి వారు పడుతున్న బాధను కానీ, వారు పడుతున్న ఆవేదన కానీ మేము కూడా పడుతున్నాం. వారు సమాజ సేవకు, వాళ్ళు సంపాదించే దాంట్లో కొంత భాగం సమాజ హితం కోసం ఖర్చు పెడుతూ తన సొంత గ్రామంలో మాక్లూరులో పెద్ద ఎత్తున ఒక కార్పొరేట్ స్థాయిలో స్కూల్ భవనాన్ని నిర్మించడం అంటే చాలా హర్షించదగ్గ విషయం. ఇది స్ఫూర్తిగా తీసుకొని ఇంకా తన సూర్యచంద్ర ఉన్నంత కాలం ఆయన పేరు నిలబడేటట్టు మంచి సమాజ సేవకు ఉపయోగించాలని చెప్పి, భగవంతుడు వాళ్ళకు సహకారాలు ఉండాలని చెప్పి కోరుకుంటూ, మరి మరొకసారి కృష్ణమూర్తి గారి ఆత్మ శాంతి చేకూరాలని. शहर निज़ामाबाद में बहुजन क्रांति मोर्चा की क़यादत में गुज़िश्ता शब शहर के फुलांग चौराहे हैदराबाद रोड पर एक एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया, जिसमें त्रिपुरा में हो रहे मुनज़्ज़िम फसादात के ख़िलाफ़ हुकूमत से इंसाफ का मुतालबा किया. जनाब सागर साहब जुम्मेदारान तंजीम ने इस मौके पर अपने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि हिंदुस्तान एक सेकुलर मुल्क है और इसकी शनाख्त आज के दौर में खो रही है. मुसलमान भाइयों के साथ हो रहे इस जुल्म के ख़िलाफ़ जद्दोजहद में हमारी तंजीम हर वक्त शाना बा शाना इनके साथ है. इस मौके पे जिम्मेदारान जमात इस्लामी शेख हुसैन, जहीर भाई, बाबा भाई, सलीम भाई व दिगर मौजूद थे. जिले चमतलवा सदर हाफिज लई खान की सदारत में मंडल एयरपली जमीयत कमेटी के इंतखाबात का क्या गया इनेखा. रियासती जमीयत की जानिब से जारी करदा अहकामात के मुताबिक ज़िले में जमीयत को मजबूत बनाने के लिए ज़िला सदर जमीयतुल उलमाए हिंद शाख निज़ामाबाद हाफिज लई खान की जानिब से गुज़िश्ता कई रोज़ों से मंडल दौरा करते हुए कमेटियों की तश्कील दी जा रही है. इसी तरह आज एडपली मंडल का दौरा करते हुए इन्होंने मुकामी अफराद व उलमा इकराम के साथ इजलास का इनेखाद अमल में लाते हुए मजलिस आमा की राय के तहत सदर कमेटी की तश्कील अमल में लाई गई, जिसमें अवामी राय से जमीयतुल उलमा एडपली सदर की हैसियत से मुफ्ती यूसुफ साहब और नायब सदर की हैसियत से शेख अहमद मोहम्मद असद शेख हुसैन जमील, इसी तरह मोतमद की हैसियत से मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल व शरीक मोतमद मुफ्ती मोहम्मद खलील साहब को मुंतखब किया गया. इस मौके पर हाफिज लई खान साहब ने कहा कि इत्तेहाद के ज़रिए ही मुस्तकबिल में तरक्की मुमकिन है, कि मेहनतों के सबब हिंदुस्तान के आज़ादी में जमीयत व उलमा इकराम का अहम रोल रहा है. इसलिए मस्जिद मोहम्मदिया एड़पल्ली में जमीयत उलमा एड़पल्ली मंडल का इंतखाब अमल में आया, जिसमें जमीयत उलमा एड़पल्ली मंडल के सदर की हैसियत से मुफ्ती यूसुफ साहब का नाम तय पाया और 4 नायब सदूर जिनमें जनाब शेख अहमद साहब, जनाब शेख असद साहब, मौलवी शेख हुसैन साहब, मोहम्मद जमाल साहब और जनरल सेक्रेटरी और मोतमद के लिए हाफिज़ मोहम्मद
इस्माइल साहब एड़पल्ली मंडल जमीयत उलमा के लिए मुंतखब हुए, उसमें माविन सेक्रेटरी शरीक मोहतमद मुफ्ती मोहम्मद खलील साहब और हाफिज़ अब्दुल खुद्दूस साहब और प्रेस सेक्रेटरी जनाब चांद साहब और जनाब ख्वाजा मंसूर अली साहब खाजिन और माविनीन खाजिन शेख मोइनुद्दीन साहब मोहम्मद ख्वाजा साहब और एग्जीक्यूटिव मेंबर्स में शेख जहीर साहब कॉन्ट्रैक्टर, हाफिज़ मसूद साहब, हाफिज़ इतरीस साहब और जनाब सोहेल बेग साहब, जहीर भाई कुरैशी, फेरोज़ भाई, शेख अब्दुल मकीद साहब, शेख मीरा नवाज़, शेख मोहसिन कुरैशी, शेख शोएब, डॉक्टर सलीम साहब, इन तमाम लोग जमीयत उलमा के रुकन तय पाए और इन तमाम की मौजूदगी में जनाब मुफ्ती यूसुफ़ साहब को सदर जमीयत उलमा एड़पल्ली मुंतखब किया गया, जिस पर मैं इनके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक अदालती खवानीन से मुतालिक अफवाह में शोर बेदारी वक्त कायम करें तकाजा होने का एहसास कोर्ट के जस्टिस ब्रिजना ने किया इजहार। नवीपेट मंडल के मुकाम पर आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत रैतु वेदिका भवन में पैरा लीगल सर्विसेज की जानिब से पैन इंडिया प्रोग्राम के तहत में शौर बेदारी तकरीब का अहतमाम किया, जिसमें इस ज़िला एक्साइज कोर्ट जज गिरिजा ने शिरकत करते हुए अवाम को मुख्तलिफ खवानीन व डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज की जानिब से फराहम की जाने वाली मराआत से वाकिफ करवाया और अवाम को अपने इंसाफ के लिए लड़ने की तरगीब दी। इस तकरीब में पैनल एडवोकेट पल्ले श्रीकांत, MPDO साजिद अली, नायब सरपंच मल्लेश, सेक्रेटरी रविंदर नायक, MPTC राधा, IKP महेश्वर गौड़ व दिगर मौजूद थे। డిస్ట్రిక్ట్ లీగల్ సర్వీసెస్ అథారిటీ వాళ్ళు లీగల్ అవేర్నెస్ ప్రోగ్రామ్ని కండక్ట్ చేయమని మమ్మల్ని ఇక్కడ పంపించడం జరిగింది. దీని ముఖ్య ఉద్దేశం ఏంటంటే మీ అందరికీ ఉన్న రైట్స్ ఏంటి, మీకున్న హక్కులు, మనకున్న చట్టాలు, వాటిని మనం ఎలా ఉపయోగించుకోవాలి. రేంజల్ మండల్ తార్విలోని దిహాత్మీ ముఖామీ సర్పంచ్ సునీత నర్సయ్యా కే హాతోం వర్హుం ఇన్ రుక్మయ్యా కే ఫాదే ఖాందాన్ కో రైతు బీమా చెక్ కియా హమారే. रंजल मंडल ताड़ बिलोली देहात के रहने वाले किसान एन रुकमैया का चंद दिन कबल मुख्तसर सी अदालत के बाद फौत होने के इतला पर मुकामी सरपंच वेमला सुनीता नरसैया की जानिब से इनके अफराद ख़ानदान को नुमाइंदगी करते हुए 5 लाख रैतु बीमा मंजूर करवाया गया और आज मुकामी सरपंच ने इनके घर पहुंचते हुए इनके अफराद मरहूम के अफराद ख़ानदान को रैतु बीमा चेक हवाले किया। इस मौके पर इन्होंने कहा कि TRS हुकूमत किसान दोस्त हुकूमत है, इस हुकूमत में किसानों के लिए मुख्तलिफ फलाही काम अंजाम दिए जा रहे हैं, जिसमें से एक रैतु बीमा है जो रियासती वज़ीर आला KCR साहब का अहम कारनामा है। इस मौके पर नेहरू तालवेल ग्राम तेलंगाना प्रभुत्वं प्रवेशपेट्टिन रैतु बीमा स्कीम कींद మేకాపూర్ రుక్మయ్య గారు మరణించడం జరిగింది. అట్టి కుటుంబ సభ్యులకు తెలంగాణ ప్రభుత్వం ఇచ్చే రైతు బీమా 5 లక్షల రూపాయల చెక్కును దొంకల్ దిహాత్ మే జిల్లా కలెక్టర్ వ జిల్లా జడ్జ్ కి ఖియాదత్ మే मुकामी सरपंच कत्ती लावनिया मुतनिया मौजूदगी में बच्चों के हुकूक़ व इनके तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए अवाम में शऊर बेदारी पैदा करते हुए रैली व इजलास का अहतमाम अमल में लाया गया, जिस इन्होंने खिताब करते हुए कहा कि बच्चों की तालीम व इनके तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए हिंदुस्तान के क़ानून की जानिब से दी जाने वाले हुकूक़ से इन्हें वाकिफ़ करवाया। इस मौके पर मुकामी सरपंच, MPTC सेक्रेटरी, वार्ड मेंबर बिनोला व नवीपेट सोसाइटी के इहाते में वाक़े खरीदी सेंटर में धान के ज़ख़ीरे को फरोख्त करने वाले किसान को DCO सिमाचलम ने ऑनलाइन पेमेंट के मुतालिक शोर बेदारी अमल में लाई। नवीपेट मंडल के मुकाम पर DCO सिमाचलम ने
సివిల్ సప్లై డిఎం అభిషేక్ సింగ్, వినోలా చైర్మన్ హనుమంతుడు కే హమ్రా బినోలా నవీపేట్ సొసైటీ కే అహాతే మే ఖయామ్ అమల్ మే లాయే గయే ధాన్ ఖరీదీ మర్కజ్ కా జాయజా లియా. బాద్ అజా ఇన్హోనే కిసానో కో ఆన్లైన్ పేమెంట్ కే ముతాల్లిక్ షౌర్ బేదారీ అమల్ మే లాతే హువే కహా కే కిసానో కీ జానిబ్ సే కాష్ట్ కర్దా పైదావార్ కో ధాన్ ఖరీదీ మరాకిస్ పర్ ఫరోఖ్త్ కర్నే కే బాద్ ట్యాప్ మే ఆన్లైన్ మే దర్జ్ కియే ఔర్ ఉస్ ఇసీ తరహ సే హర్ మౌజూ మే ఖాయమ్ ధాన్ ఖరీదీ మర్కజ్ పర్ గ్రామ పంచాయత్ దఫ్తర్ వ సొసైటీ గోదామ్ కే పాస్ ట్యాప్ కే తహత్ ఆన్లైన్ ఇందరాజ్ కరానే కా ఇన్హోనే ఇజహార్ కియా. ఇస్ మౌఖే పర్ బినోలా సెక్రెటరీ రమేష్, నవీపేట్ సెక్రెటరీ మహేష్ వ దిగర్ మౌజూద్ థే. లింక్ అయినటువంటి మొబైల్ నంబర్ ని తీసుకొని ఫార్మర్ ఫెసిలిటేషన్ సెంటర్స్ అనేటటువంటి ఏర్పాటు చేస్తున్నాము రైతు రిజిస్ట్రేషన్ కోసం. అక్కడికి తీసుకుపోయి తమ పేర్లను రిజిస్ట్రేషన్ చేసుకుని తమ కొనుగోలు చేసినటువంటి ధాన్యం యొక్క డబ్బులను ఓటీఎంఎస్ లో ఎంట్రీ చేసుకునే విధంగా చర్యలు తీసుకోవాల్సిందిగా అందరినీ కోరడం. నందిపేట్ మండల్ కే ముఖామ్ పర్ వాఖే కేజీబీవీ స్కూల్ మే యోమ్ అత్ఫాల్ తక్రీబ్ కే పేష నజర్ ICDS కే జేరే నిగరానీ మే బచ్చో కే హుకూక్ వ బచ్పన్ కి షాదీ కి రోక్థామ్ కే ముతాలిక్ షౌర్ బేదారీ తక్రీబ్ ICDS ACDPO జ్యోతి కి జేరే నిగరానీ మే అమల్ మే లాయి గయి, జిస్ మే ఇన్హోనే عوام کو مختلف موضوعات سے واقف کیا اور بچیوں کی تعلیم کے متعلق اولیاء نے طلبہ میں شعور بیداری عمل میں لایا. اسی طرح کے ساتھ ہونے والے غیر اخلاقی واقعات کے متعلق سے شعور بیداری کی. اس تقریب میں پریٹینڈنٹ وارڈن وانی ونجا اما ICDS آفیسر سینئر سٹیزن ممبر و اسکول انتظامیہ موجود تھے. شہر کے نکھل سائی ہوٹل میں نظام آباد چیمبر آف کامرس کی نو منتخب کمیٹی کی حلف برداری تقاریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد. شہر نظام آباد کے نکھل سائی ہوٹل میں نظام آباد چیمبر آف کامرس کی نو منتخبہ کمیٹی کی حلف برداری تقریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا, جس میں بحیثیت مہمان خصوصی TFTCCI پریزیڈنٹ بھاسکر ریڈی, آفیسر چیئرس کے ضلع صدر این دنیش ریڈی نے شرکت کی. اس موقع پر انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 2021 سے 2023 سال میں منعقدہ آفیسر چیئرس ممبرس و ایگزیکٹو کمیٹی کی حلف برداری تقریب کا اس شاندار پیمانے پر منعقد ہونے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس کمیٹی کے تحت عوامی تجارتی افراد سے متعلق مسائل کے حل کے لیے بہترین نمائندگی کی جائے گی اور مستقبل میں اس کمیٹی کو اور بھی ترقی دی جائے گی. اس پروگرام میں کمیٹی ممبران نرسرا گوڑ, جگدیشور راؤ, سری نواس, درشن سنگھ, چندر سین ریڈی و دیگر موجود تھے. దీనికి FTCCI నుంచి హైదరాబాద్ నుంచి ముఖ్య అతిథిగా రవికుమార్ గారు వచ్చారు. ఈ ఛాంబర్ ఆఫ్ కామర్స్ ఇంతకుముందు చాలా ప్రజా సమస్యలపైన పోరాటం జరిగింది, అలాగే ఇక ముందు కూడా జరుగుతుంది. ప్రజా సమస్యలే కాకుండా వ్యాపారిక దృక్పథంతో వ్యాపారుల ప్రయోజనాలను దృష్టిలో పెట్టుకొని అలాగే వ్యాపారులకు జరిగే ఇబ్బందులను తొలగిస్తూ తెలంగాణ పబ్లిక్ సర్వీస్ కమిషన్ కి చైర్ ఖాన్ కి తఫరన్ కు హైకోర్టు మే ఛాలెంజ్, హుకుమత్ కు నోటీస్.
चीफ जस्टिस तेलंगाना हाईकोर्ट सतीश चंद्र शर्मा और जस्टिस राजशेखर रेड्डी पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन में अरकान के तखरुर के खिलाफ दाखिल करदा मफादनामे की दरख्वास्त को समाप्त के लिए कबूल किया है। इन्होंने इस सिलसिले में हुकूमत को नोटिस जारी की है। अदालत ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी GAD, प्रिंसिपल सेक्रेटरी लॉ डिपार्टमेंट, सेक्रेटरी पब्लिक सर्विस कमीशन और कमीशन के 6 अरकान को हिदायत दी कि 29 नवंबर तक अपना हल्फनामा दाखिल करें। प्रोफेसर ए विनायक रेड्डी ने कमीशन के अरकान के तौर पर रमावत धन सिंह, प्रोफेसर बंडी लिंगा रेड्डी, सुमित्रा आनंद, तनुबा के रविंदर रेड्डी, डॉक्टर ए चंद्रशेखर और आरस्त नाराना के तखरुर को चैलेंज किया। हुकूमत ने जारिया साल 19 मई को GOMS 108 के तहत ये तखरुरात किए थे। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि ये तखरुरात पब्लिक सर्विस कमीशन के कवायद 32A और 32B के खिलाफ है। सीनियर काउंसिल ए सत्यम रेड्डी ने दरख्वास्त गुजार की जानिब से बहस करते हुए कहा कि मस्कुरा 6 अरकान में दरकार अहलियत नहीं है जो पब्लिक सर्विस कमीशन के रुकने के लिए जरूरी है। दरख्वास्त गुजार ने बताया कि बास ऐसे अफराद जो खानगी इंजीनियरिंग कॉलेजेस में काम करते हैं और एक सेकेंडरी ग्रेड टीचर को भी बहैसियत रुकन नामजद किया गया है। वैक्सीन सर्टिफिकेट 96 मुल्कों में कबूल। दुनिया भर में मजमुई तौर पर 96 मुल्कों ने हिंदुस्तान के कोविड टीका अंदाज़ इंसदाद को बाहमी तौर पर तस्लीम करने से इतफाक़ कर लिया है। चुनांचा हिंदुस्तान भी उन मुल्कों के सर्टिफिकेट कबूल करेगा। इन मुल्कों में आमदरफ करने वालों को बाद रियायतें फ्राहम की जाएगी। मरकजी वजीर सेहत मनसिक मंदाविया ने आज कहा कि हिंदुस्तान के वैक्सीन और टीका अंदाजी अमल को दुनिया भर में तस्लीम किया जा रहा है और इसकी मुताबिकत में 96 मुल्कों ने हिंदुस्तान के वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को बाहमी तौर पर कबूल करने से इतफाक़ कर लिया है। कोविशील्ड और WHO के मंजूर दीगर वैक्सीन लेने वाले मुसाफिरों के वैक्सीन सर्टिफिकेट इन तमाम 96 मुल्कों में कबूल किए जाएंगे। 1125 असिस्टेंट प्रोफेसर की जायदादों पर तकर्रात की मंजूरी, मेडिकल कॉलेजेस में तकर्रात के लिए महकमे सेहत का फैसला। महकमे सेहत ने रियासत में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस के लिए 1125 नए असिस्टेंट प्रोफेसर की जायदादों पर तखर्रात करने का फैसला किया है। बहुत जल्द PG और MBBS फर्स्ट ईयर के क्लासेस का आगाज होने वाला है। इसके अलावा आइंदा साल से 8 मेडिकल कॉलेजेस दस्तियाब होने वाले हैं, जिसके पेश नजर तखर्रात का अमल शुरू किया जा रहा है। 8 मेडिकल कॉलेजेस के लिए आर्जी तखर्रात का सिलसिला शुरू हो चुका है। चंद लोगों की खिदमत डिप्यूटेशन पर हासिल की गई है। चंद लोगों को तरक्की देते हुए तकर्र किया गया है। 1125 जायदादों पर तकर्रात करने के लिए तिब्बी तालीम के डायरेक्टर ने हुकूमत को तजावीज रवाना की है। मेडिकल कॉलेजेस में तदरीसी अमला और दूसरी सहूलतों का जायजा लेने के लिए मरकजी टीम तेलंगाना का दौरा करने वाली है। इस जिम्मन में तकर्रात के अमल में तेजी पैदा कर दी गई है। माजी में तिब्बी जायदादों पर असिस्टेंट पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत तकर्रात किए गए थे। ताहम तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से तकर्रात के अमल में ताखिर होने पर मसाइल पैदा हो रहे हैं। इससे तिब्बी सेहत के महकमे के जरिए मखलूआत जायदादों पर तकर्रात के लिए रियासती हुकूमत ने मेडिकल एंड हेल्थ सर्विस रिक्वायरमेंट बोर्ड का क्याम अमल में लाया है और इसी बोर्ड के तहत जायदादों पर तकर्रात करने का महकमे सेहत ने फैसला किया है। अर्बन हेल्थ सेंटर्स, सोशल मेडिकल सेंटर्स, एरिया हॉस्पिटल से टीचिंग हॉस्पिटल तक की तमाम जायदादों पर तकर्रात का अमल मेडिकल रिक्वायरमेंट बोर्ड अंजाम दे गई। रिक्वायरमेंट्स और मखलूआत जायदादों की तफसीलात बोर्ड को रवाना की जाएगी। बोर्ड की हिदायत पर इन जायदादों पर तकर्रात के लिए नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। अभी तक सिर्फ चंद जायदादों पर ही बोर्ड के जरिए तकर्रात कराए गए हैं। अब 1125 असिस्टेंट प्रोफेसर की जायदादों पर मेडिकल रिक्वायरमेंट बोर्ड के जरिए तकर्रात करने का फैसला किया गया है। अमित शाह का 14 नवंबर को जुनूबी रियासतों के चीफ मिनिस्टर के साथ इजलास। हुजूराबाद जिमनी चुनाव में BJP से शिकस्त के बाद चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की पहली मरतबा 14 नवंबर को तिरुपति में मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात हो गई। वजीर दाखिला की सदारत में जुनूबी रियासतों की काउंसिल का इजलास तलब किया गया है, जिसमें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव और YS जगन मोहन रेड्डी के अलावा कर्नाटक, तमिलनाडु, केरला और पुडुचेरी के चीफ मिनिस्टर शिरकत करेंगे। तेलंगाना और AP के दरमियान आबी तनाजे के पस मंजर में तौके कि दोनों रियासतें कृष्णा और गोदावरी के पानी की तकसीम के मसले पर अपना मौकफ पेश करेगी। मौजूदा सियासी सूरत हाल में जबकि TRS और BJP एक दूसरे के खिलाफ इल्जाम तराशी में मसरूफ है, तिरुपति इजलास में KCR की शिरकत के बारे में तजस पाया जाता है। सरकारी तौर पर चीफ मिनिस्टर की शिरकत के बारे में कुछ भी नहीं कहा गया है। निजामाबाद मसलक में एक और प्लेटफॉर्म, पानी की टंकी और बैतुल खला की तामीर के लिए अजीम कुरैशी के MHO से नुमाइंदगी।
एमए अजीम कुरैशी इंचार्ज कॉन्ट्रैक्ट मसलख ने आज एमएचओ निजामबाग से नुमाइंदगी करते हुए मसलख में एक और प्लेटफॉर्म पानी की टंकी और बैतुल खला की तामीर सीसी रोड की तकमील अमल में लाने का मुतालबा किया। एमएचओ निजामबाद ने आज बल्दिया अहदेदारों के हमरा स्लाटर हाउस का दौरा किया और मुआयना करते हुए तफसीलात हासिल की। एमए अजीम कुरैशी ने बताया कि कसीर तादाद में बड़े जानवर मसलख में जुबा किए जा रहे, प्लेटफॉर्म की कमी के बाइस ताजरीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा सिर्फ दो पानी के टंक किया है जो नाकाफी साबित हो रहे हैं। एमएचओ से जिम कुरैशी ने मुतालबा किया कि मजीद एक पानी की टंकी तामीर अमल में लाते हुए पानी के खलत के मसले को दूर किया जाएगा। अजीम कुरैशी ने एमएचओ को बताया कि कुरैश बिरादरी के ताजिर अल सबा मसलख पर पहुंच जाते मसलख में दो बैतुल खला तामीर किए गए हैं जो नाकाबिल इस्तेमाल है। अजीम कुरैशी ने एमएचओ से मुतालबा किया कि मौजूदा बैतुल खलाओं के अलावा मजीद बैतुल खला की तामीर अमल में लाई जाए। इन्होंने एमएचओ को बताया कि मसलख के हाथे में सीसी रोड की तामीर के लिए कंकर डाले गए। इसके अलावा अजीम कुरैशी ने बल्दी अहदेदारों को स्लाटर हाउस की अराजी का मुआयना करवाते हुए बताया कि साल 2000 में हुकूमत की जानिब से निजामबाद मसलख के लिए 7 एकड़ अराजी मुख्तस की गई, लेकिन बाद लैंड ग्राबर्स अराजी पर नाजायज कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। एमएचओ और बल्दी अहदेदारों ने अजीम कुरैशी को तयकुन दिया कि तमाम मसाइल की जल्द अज जल्द एक्सवी अमल में लाई जाएगी। रियासत तेलंगाना में काश्तकर्दा पैदावार को खरीदने के लिए मरकजी हुकूमत पर दबाव डालने का पीयूसी कमेटी चेयरमैन आर्मर एमएलए जीवन रेड्डी ने किया इजहार। पर टीआरएस कायदीन के अफराद खानदान से मुलाकात करके दिया पुरसा। आर्मी रुकन असेंबली पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी ने नंदीपेट मंडल मौजे का दौरा करते हुए मौजे में क्याम अमल में लाए गए धान खरीदी सेंटर का मुशाहिदा किया। बातजा इन्होंने किसानों से धान की खरीदी से मुतालिक तमाम तरीन तफसीलात हासिल करते हुए कहा कि रियासत तेलंगाना से वाबस्ता किसान फसल की काश्त करने में पंजाब को पीछे छोड़ दिया है और इसी तरह से इस सीजन में तकरीबन 62 लाख एकड़ में 1,02,00,000 मेट्रिक टन धान की काश्त मुकम्मल हुई है, लेकिन इसमें सिर्फ 59,70,000 मेट्रिक टन की खरीदी अमल में लाई जाएगी और माँ बाकी फसल की खरीदी नहीं की जाएगी क्योंकि मरकज की हुकूमत ने कोरल रखने का इजहार किया। और इसी तरह से एमएलए जीवन रेड्डी बारला नरसवा एलएटी भुवनेश्वर जी बुचना डी चिना रेड्डी के मकान पहुंचकर दिया पुरसा। राष्ट्र प्रभुत्म दी प्रभु स्वयं लोन दी दाखिल वीडी चलिए కొనుగోలు మేము చేసిన తర్వాత రైతులకు పేమెంట్ ఇచ్చిన తర్వాత అప్పుడు ఆన్లైన్ ప్రాసెస్ సిస్టంలో కేంద్రానికి ఇస్తే అప్పుడు వారు మాకు డబ్బులు పంపుతారు, ముందు డబ్బులు ఇచ్చేది మేమే. ఈ తెలివిలేని దద్దమ్మ నిజామాబాద్ ఎంపీ మాట్లాడుతూ ఉన్నాడు, మీరు కొంటారా కొనరా సూటిగా చెప్పండి. ఇలా 62 లక్షల ఎకరాలకు గాను దాదాపుగా 1,02,670 మెట్రిక్ టన్నుల వరి వస్తుంది. మీరు కొనుగోలు చేస్తామని మాకు మాట ఇచ్చింది కేవలం 59,75,000 మెట్రిక్ టన్నులు మాత్రమే. అంటే బియ్యం విషయంలో తీసుకుంటే అది 40,00,000 మెట్రిక్ టన్నులు మాత్రమే. కాబట్టి మేము కొనుగోలు చేస్తూ ఉన్నాం. మీరు ఇలా మొన్న హుజరాబాద్లో గెలిచిరు, అంతకుముందు దుబాకలో గెలిచిరు, కేంద్ర మంత్రి ఇక్కడ నుంచి ప్రాతినిధ్యం వహిస్తున్నారు కిషన్ రెడ్డి గారు. ఢిల్లీ నుంచి నిన్న ప్రెస్ మీట్ ఇచ్చారు. ఢిల్లీ నుంచి జమీతుల్మా మండల్ నవీపేట్ కి ఇంతిఖాబాత్ సదర్ కి హైసియత్ సే మౌలానా మొహమ్మద్ అజ్హరుద్దీన్ ఔర్ జనా సెక్రటరీ కి లియే హాఫిజ్ మొహమ్మద్ కి సాఖ్ ముంతఫా। जमीतुल्मा मंडल नवीपेट के इंतखाबात सदर की हैसियत से मौलाना मोहम्मद अजहरुद्दीन और जनरल सेक्रेटरी के लिए हाफिज मोहम्मद इसाक मुंतखब आज बता रहे 9 नवंबर 2021 बाद नमाज असर जमीतुल्मा हिंद मंडल नवीपेट के इंतखाबात अमल में आए। जमीतुल्मा हिंद के कौमी सदर हजरत मौलाना सैयद अरशद मदनी साहब दामद बरकातहुम की हिदायत पर पूरी रियासत तेलंगाना में इंतखाबात अमल में लाया जा रहा है। चुनांचा नवीपेट मंडल के सदर की हैसियत से मौलाना मोहम्मद अजहरुद्दीन कासमी, जनरल सेक्रेटरी हाफिज मोहम्मद इसाक को मुंतखब किया गया है। आज के इंतखाबात हाफिज मोहम्मद लई खान साहब सदर जमीतुल्मा जिले निजामबाद की सदारत में मुनाकिद हुए, जबकि इलेक्शन मुबसरीन मौलाना गुलाम रसूल कासमी साहब सेक्रेटरी जमीतुल्मा व नायब सदर हाफिज असगर अली साहब ने निगरानी फरमाई। इसके अलावा नायब सदर की हैसियत से मौलाना महमूद, हाफिज इरफान, मौलाना सलीम, जनाब अल्ताफुद्दीन, शरीक मोतमिद, मौलाना यूनुस, हाफिज इब्राहिम और खाजिन अतीक अहमद शेख मोहिस को मुंतखब किया गया। इजलास का इख्तिताम मौलाना गुलाम रसूल कासमी की दुआ पर हुआ। हुजूराबाद के 9 मंतखब बीजेपी रुकन असेंबली ई राजेंद्र ने हल्फ ले लिया।
हुजूराबाद असेंबली हलके के नौ मुंतखब बीजेपी रुकन असेंबली ई राजेंद्र ने आज हल्फ लिया। स्पीकर पोचराम निवास अड्डी के चैम्बर में इन्होंने हल्फ लिया। इस प्रोग्राम में पार्टी के लीडरान मौजूद थे। कबल अजी इन्होंने तेलंगाना को रियासत का दर्जा दिलाने के लिए चलाई गई तहरीक के दौरान अपनी जानों की कुर्बानी पेश करने वाले अफराद के यादगार शहदा पर खराज पेश किया। वाजरह के ई राजेंद्र ने हालिया जिमनी इंतखाबात में हुजूराबाद असेंबली हलके से शानदार कामयाबी हासिल की थी। इन्होंने टीआरएस उम्मीदवार जी श्रीनिवास यादव को तकरीबन 24,000 वोटों की अक्सरियत से शिकस्त दी थी। तेलंगाना के वजीर फाइनेंस हरीश राव को एक और जिम्मेदारी। तेलंगाना हुकूमत ने वजीर फाइनेंस हरीश राव को वजीर सेहत का जायद खलमदान हवाले करने के अहकाम जारी किए हैं। इस फाइल पर गवर्नर तमिलसाई सौंदरराजन ने दस्तखत कर दिए। फिलहाल हरीश राव के पास फाइनेंस का खलमदान है। हुकूमत ने अपने अहकाम में कहा कि अब से हरीश राव दोनों महकमों की निगरानी करेंगे। अब तक महकमे सेहत का खलमदान चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव के पास था। जून में साबिक वजीर सेहत इटिला राजेंद्र को काबिना से बरतरफ करने के बाद से सेहत का खलमदान चीफ मिनिस्टर केसीआर के पास था। कोरोना के दौरान केसीआर ने खुद महकमे सेहत की निगरानी की थी। तेलंगाना वक्फ बोर्ड ओहदेदारों का कब्रिस्तान खुलाम दौरा। कुदरतुल्ला खान, इकबाल पटेल, मजहर पटेल ने ओहदेदारों को तफसीलात से आगाह किया। फुलांग को दर्ज अखाफ करने के लिए बाद अफराद की जानिब से वक्फ बोर्ड में दरख्वास्त दाखिल की गई थी, जिसके बाद कुदरतुल्ला खान, इकबाल पटेल सदर फलाही कमेटी मदीना मस्जिद व कब्रस्तान फुलांग, यूसुफ खान मजहर पटेल साबिका मजलिसी कॉरपोरेटर ने 3 साल कबल एक वफद के हमराह जिसकी क्यादत रुकन असम्बली अहमद पाशा खादरी कर रहे थे। हैदराबाद में सीईओ वक्फ बोर्ड से मुलाकात की। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी का लेटर सीईओ वक्फ बोर्ड के हवाले किया। वफद ने कब्रस्तान फुलांग से मुतसिल अराजी को वक्फ बोर्ड में दर्ज न करने बल्कि मस्जिद कमेटी के जिम्मे रहने का मुतालबा किया। वाजरे के कब्रस्तान की 1.5 एकड़ अराजी पर 5 दोह तक जबरदस्त तनाजे के बाद एक मुआहदा तय पाया था कि बची हुई अराजी मस्जिद कमेटी के जिम्मे रहेगी। आज वक्फ बोर्ड टास्क फोर्स के ओहदेदारों ने कब्रस्तान फुलांग का दौरा किया और तफसीलात से आगाही हासिल की। इस वफद में अब्दुल जब्बार सुपरिंटेंडेंट स्टेट वक्फ बोर्ड शुजात अली, सीनियर सर्वेवर मोहम्मद सद्दाम हुसैन, सर्वेवर तेलंगाना वक्फ बोर्ड मोहम्मद साजिद, वक्फ इंस्पेक्टर निजामबाद शामिल थे। कुदरतुल्ला खान, इकबाल पटेल, मजहर पटेल ने वक्फ बोर्ड ओहदेदारों को कब्रस्तान फुलांग का तफसीली दौरा करवाते हुए हालात से आगाह कराते हुए तमाम दस्तावेजात पेश किए और मुतालबा किया कि फुलांग कब्रस्तान से मुतसिल अराजी को मस्जिद कमेटी फुलांग के जिम्मे ही रहने दिया जाए। इस मौके पर नदीम अहमद, अमीरुद्दीन के अलावा दीगर अफराद भी मौजूद थे। डिवीजन नंबर 11 और 12 के टीआरएस कायदीन की जानिब से नौ मुंतखब टीआरएस अखलती सेल कमेटी, नूडा डायरेक्टर अख्तर खान, टीआरएस सीनियर लीडर डंडू शेखर, सदर ईदगाह मदीना मौलाना करीमुद्दीन कमाल की तहनीती तकरीब का शानदार पैमाने पर इनेकाद अमल में लाया गया। शहर के बल्दी डिवीजन नंबर 11 और 12 टीआरएस कायदीन की जानिब से बाबन साहब पहाड़ी के एक फंक्शन हॉल में एक तहनीती तकरीब का इनेकाद अमल में लाया गया, जिसमें टीआरएस नौ मुंतखब अखलती सेल सदर इमरान शहजाद, नाब सदर शेख अवेस, मोहम्मद मतीन, सैद मुख्तार, नदीम व दीगर को तहनीत दी गई। इसी तरह मौलाना करीमुद्दीन कमाल की बेलोस खिदमात पर टीआरएस कायदीन की जानिब से इनकी हिम्मत अफजाई करते हुए इनकी शालपोशी गुलपोशी की गई। इसी तर्ज पर नूडा चेयरमैन अख्तर खान व टीआरएस अरकियाती कायद डंडू शेखर की बेलोस कारकर्दगी पर मोहम्मद वदुद अहमद, मोहम्मद इकबाल अहमद, मोहम्मद बशीर हफीज, मोहम्मद खमरुद्दीन व दीगर की जानिब से इनको तहनियत पेश की गई। इख्तिताम से खबरें दिलाते आज के अहम सुर्खियों पर। रुकन असेंबली बेगाला गणेश गुप्ता के वालिद मरहूम बी कृष्णा मूर्ति की पहली बरसी के मौके पर स्मृति वनम का रियासती असेंबली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी, रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी व दीगर ने की शिरकत। नौ मुंतखब हुजूराबाद एमएलए बीजेपी इटिला राजेंद्र ने रियासती असेंबली स्पीकर पोचराम श्रीनिवास रेड्डी के हाथों लिया ओहदे का हल्फ। त्रिपुरा मुनाजिम फसादात के खिलाफ बहुजन क्रांति मोर्चे की जानिब से शहर में किया गया एहतजाज मुनाजिम। रियासती वक्फ बोर्ड के अहदेदारों का शहर को खामोश दौरा। सिर्फ फुलांग कब्रस्तान अराजी का दौरा करने के बाद फिर किया हैदराबाद का रुख। जिले में अभी भी कई वक्फ मसाइल जों का तों। आज के लिए फिलहाल इतना ही। इंशाल्लाह मज़ीद खबरों के साथ हम फिर मिलेंगे। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।